मज़ा सा आ गया अब। धूप नहीं है, ओके, थैंक यू। जैसे ही देखा कि इसका कोई काम नहीं है कि भगा हुआ था यहाँ से। कहानी सुना रहा था कोविड वाली। अमेजिंग प्लेस इन ऋषिकेश वाटरफॉल। मज़ा आ गया पहाड़ चढ़ के। बहुत ऊंचाई पे आ चुके हैं अभी हम। और यहाँ पे एक छोटी सी दुकान है जो अभी बंद है। काश खुली होती तो चाय पीते। अभी बहुत ऊपर जाना है। जिधर हम जा रहे हैं उधर धूप नहीं है, बट अपोजिट साइड बहुत ज़्यादा धूप है, बट मज़ा आ रहा है। वाओ, अभी दिख नहीं रहा यहाँ से, बट पानी बहुत ज़्यादा बह रहा है, अच्छा वाला। और ये मैं एक शॉर्टकट लेता हुआ ऊपर जा रहा हूँ। थोड़ा सा रिस्की है, डिफ़िकल्ट है, बट मैंने शॉर्टकट ले लिया। मज़ा आ गया। एक और फ्लावर दिखा जो इधर बहुत कम दिख रहे हैं। आंटी अभी कितना दूर है और ऊपर? झरना। ओके, थैंक यू। मंजिल पे पहुंचने वाले हैं और ये हमारे आगे खाई है जो बहुत ज़्यादा गहरी है। फाइनली कुछ और स्टेप्स हम पहुंच जाएंगे
पटना वाटरफॉल। ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग होगा। मैं ब्लॉग नहीं बनाता क्योंकि मेरा डांस चैनल है। छोटा सा ड्रीम था मेरा पहाड़ चढ़ना और मैं चढ़ गया आज। सुंदर सा पेड़ एक, और ये बहुत पुराना पेड़ जो बहुत यहाँ से देखने में अमेजिंग लग रहा है, और ये बहुत बड़ा पेड़ भी है। अब गाइस यहाँ दो रास्ते हैं, समझ नहीं आ रहा किधर जाना है। वाटर, ओके, जस्ट चेक। पतले पतले रास्ते, कितना अच्छा रास्ता है। इधर जाना है हमें, वहाँ ऊंचाई पे, और बहुत ऊपर जाना है अभी हमें, जहाँ पे एक छोटा सा गांव है यहाँ के लोकल लोगों का, और एक ये रोड है। जिस रोड की तलाश थी वो मिल चुका है फाइनली। छोटे छोटे कट्स वाले रोड, हमें इधर नहीं जाना। ये बहुत अच्छी जगह लग रही है। इधर स्लिपी है थोड़ा सा, हम दूसरा रोड लेंगे अभी। वाओ, ये फाइनली वाटरफॉल आ चुके हैं हम। सिटिंग गाइस, वाह, दिस इज फुल amazing. फाइनली हम पहुंच गए वाटरफॉल। यहाँ पे अभी चाय पियेंगे।
यहाँ पे कुछ करने करने का मतलब होगा थोड़ी देर। एक गुफा जो बहुत प्यारा लग रहा है।